जानना है कि क्या इसका लक्षण है ट्यूबरकुलोसिस। तो ट्यूबरकुलोसिस का क्लासिकल लक्षण है कि खांसी होगा। तो खांसी कफ बाहर आ भी सकता है, नहीं भी आ सकता। दूसरा सिम्टम होता है कि बुखार आता है। तो बुखार के लिए क्लासिकल बोला जाता है कि इवनिंग राइज ऑफ टेम्परेचर होगा, माने बुखार शाम में आएगा। वो बहुत तेज बुखार नहीं, हल्की बुखार आएगी। दूसरा सिम्टम हो गया। पहला सिम्टम हुआ खांसी, दूसरा सिम्टम हुआ बुखार, और तीसरा जो सिम्टम है वो होता है वेट लॉस। क्या होता है? वेट लॉस। तो आपका 3 सिम्टम अगर किसी मरीज में अगर मिल रहा है, ये आपको इंडिकेट करेगा कि उस मरीज को ट्यूबरकुलोसिस हो सकता है। छाती